हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बस हमारे पहली बार हमारे चैनल विजिट कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है इसका टॉपिक है जो हमारा स्प्लेंडर प्लस बाइक होती है, तो जब हम चौड़ा टायर डलवा लेते हैं इसकी ब्रेक जो है प्रॉब्लम करती है, टक की आवाज़ करने लग जाती है। भाई एक बार पहले आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम करती है। ये देखिए, जैसे हम कई बार बाइक को पीछे को धकेल कर उसकी ब्रेक अप्लाई करते हैं तो इसकी जो ये जो रॉड है ना वो बेंड हो जाती है। बेंड इसलिए हो जाती है कि पहले जब ये आती है रॉड तो ये स्ट्रेट होती है, तो हमारे जो मैकेनिक है जब इसका चौड़ा टायर डालते हैं तो यहाँ पर वो टच करती है, तो उसे दूर करने के लिए सब यहाँ से बेंड कर देते हैं। जहाँ से बेंड कर देते हैं वहाँ से ये रॉड वीक हो जाती है, तो उसकी वजह से जब हम पीछे को धकेल कर बाइक ब्रेक अप्लाई करते हैं तो जो है जो रॉड है वो बेंड हो जाती है, और फिर आगे को चलती बाइक पर जब हम दोबारा से ब्रेक अप्लाई करते हैं तो भाई एक बार फिर से टायर को घुमाना बैक को, तो ऐसे वो प्रॉब्लम करती है, टक की आवाज़ आती है। तो आज इसी प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन करने जा रहे हैं, तो चलिए काम शुरू करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, हमने ये जो रॉड है अभी ये हमने उधर बाइक से निकाली है, जो दोनों तरफ के ये नट खोल के इसके, तो इसमें जो ये वेंट डाला है वो बहुत आगे डाल दिया है। ये वेंट डालना है इसके पास, ये देखिए ये यहाँ पर कसी हुई होती है इसके नीचे वाली साइड इस चिमटे की, तो ये बेंड बहुत आगे आ गया है, इधर आ गया है। ठीक है, ये जो बेंड है हमें ये बेंड ये इसके पास डालेंगे इधर, तो अभी हम इसे यहाँ से सीधा करके यहाँ पर बेंड डालेंगे, और अगर ज़रूरत पड़ी तो इसकी सपोर्ट के लिए इसके साथ एक और पत्ती वेल्डिंग करवा देंगे। तो चलिए अभी इसको सीधा करके इसको प्रॉपर उसके मुताबिक यहाँ पर बेंड डालते हैं, फिर आप। हाँ तो दोस्तों, अभी जो ये पत्ती है इसे हमने बिल्कुल सीधा कर लिया है, इसमें कोई भी बेंड मत डालिए। हमने बेंड डालकर ट्राई करने की कोशिश की पर उससे वो सही नहीं रहेगा, वो पहले की तरह ही वो जो पत्ती है वो प्रॉपर हार्ड नहीं रहेगी, और वो जो बेंड रहेगा वो फिर से वही प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, टक टक वाली। इसके लिए अभी हमने जो तरीका इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो है कि ये जो नट आता है ना, वो जो ड्रम बोल्ट आता है, वो पीछे वाला होता है, ये होता है बड़ा वाला, और जो आगे होता है जो इधरली साइड होता है यहाँ पर ये होता है छोटे वाला। ये छोटे वाला निकाल दें, जो पीछे वाला होता है वैसा एक नट और ले लें, ये भी पीछे वाला है, इसे इसके पीछे वाले में डालें, पीछे वाला डालें, और पहले ये पत्ती होती है इसके दिखाना भाई, ये इसके अंदर होती है, ये नीचे से दिखाना क्या, इसके अंदर डाली होती है, इसके अंदर ऐसे, इसे अंदर मत डालिए, इसके बाहर रखकर इसे कस दीजिए, और कसने के टाइम ये नट इधर डालकर इसके अंदर ये एक ऐसी ये रबड़ बॉशल आती है, रबड़ बॉशल डाल दें। ठीक है, और फिर इसे फिट करें, डालकर फिर आगे की साइड ये कट वाली बॉशल रखें, उसके आगे ये रखें, और फिर इसे कस दें। अभी ऐसे कसकर फिर हम आपको दिखलाते हैं। हाँ तो दोस्तों, अभी मैं ये नट लेके आया था, जो पीछे वाला ड्रम नट, ये वाला, क्योंकि ये जो पीछे वाला नट था वो हमने इधर आगे डाल दिया ना लंबा, क्योंकि इस पत्ती को हमने बाहरली साइड रख कर कसा है अभी से। तो मैं ये लेकर आया था स्प्लेंडर वाला, बट वहाँ पर मैंने ये प्लटीना का नट देखा, ड्रम नट, तो ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा इससे, क्योंकि इस पर चूड़ी पूरी नहीं है, और आगे से ये नट जो है वो पतला है, और ये वाला नट जो प्लटीना का है ड्रम नट, ये पूरे का पूरा आगे से लेकर पीछे तक है, सेम ही मोटाई है इसकी, तो ये बहुत अच्छी फिटिंग आ रही है इसकी। तो आप भी ये वाला नट डाल दें, ये वाला नट डाल दें। तो अभी इसे कसकर फिर आपको इसकी टेस्टिंग करवाते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, अभी इसके हमने जो नट हैं वो लगा दिए हैं प्रॉपर, जब पत्ती हमने बाहरली साइड रख के कस दी है, और ये आगे वाला नट भी प्रॉपर्ली टाइट कर दिया है, और ये इधर पीछे वाला नट भी टाइट कर दिया है, जो हमने प्लटीना बाइक का लिया है, प्लटीना बाइक का ये ड्रम नट है, और ये जो पत्ती है हमने वो बिल्कुल स्ट्रेट कर दी है, सीधी, ये देखिए, हाँ ये बिल्कुल सीधी कर दीजिए। और अभी हम आपको चेक करवाते हैं पहले की तरह कि अभी कोई साउंड आ रही है टक्की या नहीं।
हाँ तो भाई घुमाना इसका पहिया। ये देखिए अभी कोई भी टक की आवाज़ नहीं आ रही। एक बार दोबारा है ना भाई। ये देखिए अभी कोई भी टक की आवाज़ नहीं आ रही। अभी प्रॉपर सही तरीके से ब्रेक लग रही है। ओके थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ओके फ्रेंड्स।